नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नई वीडियो में। तो आप देख सकते हो हमारा शेरू और राइस मिल लग चुका है भाई न्यू साइट पे, और अभी हम पूरी तरीके से तैयार हैं। और आप धान देख सकते हो कि कितनी सारा धान है भाई, और काफ़ी मज़ा आ जाने वाला है धान को कूट के। तो आप देख सकते हो अभी, और आपको दिखाते हैं कि अभी और इधर है धान इस घर में। तो हमें सारे धान को वेट कर लिए हैं, और जो धान है भाई टोटल है 61 क्विंटल यानी 61। तो अभी हम स्टार्ट भी कर दिए हैं, शुरू भी कर दिए हैं धान दराई करने के लिए, और चावल काफ़ी फ्रेश बन रहा है। तो यार आप लोग सपोर्ट कर सकते हो, अगर आपको भी धान दराई करवाना हो तो भाई संपर्क कर सकते हो, या किसी प्रकार का भाई जानकारी चाहिए राइस मिल से तो भाई कमेंट करो।